हाय गाइस, वेलकम बैक टू द माय चैनल। गाइस, हमने लॉगिन के लिए कैमरा ऑर्डर किया था, आ चुका है। चलो देखते उसका अनबॉक्सिंग करते। गाइस, हम आज कैमरा मंगाए, देखते कैसे। भाई चाकू देना। ए भाई, इतना बड़ा छोटा दे दो यार, किसी का मर्डर नहीं करना है इससे, हमें बॉक्स ओपन करना है। ये भगवान क्या जुल्म है। देख गाइस, हम एक छोटे से पिन से ओपन करेंगे। इससे देखते हो पाएगा या नहीं। ए भाई, ये तो छोटा पैकेट बड़ा धमाका। अच्छा, इससे तो ओपन हो गई बॉक्स। किसी ने सोची ना होगी। कुछ नहीं होगी। भाई, ये पैकिंग भी कितना हार्ड करते, ओपन भी नहीं होता जल्दी। इतना टेप टू मार चिपकाते कि पूछो मत। ये देखते गाइस कैसा है कैमरा। देखने में तो कुछ ठीक ही, अभी देखते इसका परफॉर्मेंस सही होना चाहिए बस। निकल यार, निकल भी नहीं है बॉक्स से। ये तो भाई छोड़ दे। गाइस, ये है हमारा कैमरा। इससे हम वीडियो शूट करने वाले हैं, आगे का ब्लॉगिंग। ये ऑन कहाँ से होगा? ऊपर से होगा शायद। गाइस, ये ऊपर से हो नहीं है, होगा कहाँ से भाई? ओपन ये गाइस, पीछे एक बटन दिया, दबा के देखते। गाइस, ये तो ओपन हो गया। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये भाई चाइना कंपनी है यार ये तो। गाइस, ये इसके एक्सेसरीज, ये बाकी सब इसके साथ में मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या क्या आ सकते इसके साथ में। पर गाइस, ये है क्या इतने छोटे, मतलब किस काम के? मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं है। ये तो गाइस दो दिया है, एक बॉक्स में भी पड़ा है क्या गाइस ये इतने? ये उसके डाटा के बाद चार्जिंग के। और ये क्या है? ये गाइस हमारा जायदाद का पेपर है, उसे असेंबल करना इसमें से देख के। देखते गाइस बाद में हम। ओके, टाटा एंड बाय बाय। गाइस, आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।